औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हमारे लिए आज का दिन बहुत ख़ास दिन है। माई नेम हाफिज़ खालिद, माई चैनल नेम अहमद वुड कटिंग। हमारे लिए आज का दिन बहुत ख़ास दिन है कि हमारी इस पूरी टीम को हमें यूट्यूब ने प्ले बटन भेजा है। ये कामयाबी सिर्फ मेरी नहीं बल्कि हमारी इस पूरी टीम की है। और हम ये मैं तमाम दोस्तों का और चौधरी मोहम्मद आकाश एडवोकेट साहब का शुक्रिया अदा करता हूं, जिनकी वजह से हमें ये सिल्वर बटन मिला है। ओके, जज़ाकल्लाह। हमें जो यूट्यूब ने हमें गिफ्ट भेजा है सिल्वर प्ले बटन, हम उसको ओपन करने लगे हैं और साथ ही हमारा जो 100 के जो सब्सक्राइबर हुए हैं उसका केक कटिंग करने लगे।